बच्चे आज बताएंगे 3 जानवरों की आवाज, ठीक है? यस मैम, यस मैम। चलो बताओ, गाय कैसे कहती है? अम्मा। कैसे? अम्मा। अम्मा। ऐसे? मुर्गा कैसे कहता है? तेज बोलो, मुर्गा तो सबको जगाता है ना सुबह। कुकड़ू कुड़ू। ऐसे? और मुर्गी कैसे कहती है? है कैसे? पक पक पकाक कैसे कहती है बताओ? हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छी आवाज निकाली, क्लैप करो अपनी। हाँ हाँ, तुम बताओ। हाँ, वेरी गुड, क्लैप करो चलो अपने लिए।